अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आपको इस पेडिस्टल फैन से आवाज़ सुनाई दे रही है, दोस्तों जैसा कि इस पेडिस्टल फैन में आवाज़ हो रही है और आज की इस वीडियो में हम पेडिस्टल फैन की आवाज़ को सही करने का तरीक़ार पे डिस्कस करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हमने इसके इस सामने वाले जाल को खोलना है और खोल के फिर इसके पर को चेक करना है। दोस्तों, अब हम इसके पर को चेक करेंगे। देखें, ये पर अपनी जगह बिल्कुल सही है। तो असल में जो है इसकी शाफ्ट कटी हुई लग रही है। ये देखें, इसे चेक करने का तरीका ये है कि हम इसे ऊपर नीचे हल्का हल्का करेंगे। ये देखें, आप गौर से सुनेंगे तो आपको एक हल्की सी आवाज़ सुनाई देगी। तो अब हम इस पेडिस्टल फैन को पूरा तरह से खोल के फिर इसके शाफ्ट को चेक करेंगे। दोस्तों, जैसा कि इस ब्लेड के स्क्रू खोल दिए गए हैं, फिर भी ये पंखा जो है शाफ्ट में जाम है, ये पर शाफ्ट में जाम है। तो इसे एक राड की मदद से हैमर से जोड़ दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता पर बाहर की तरफ निकल रहा है। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने एक पेडिस्टल फैन के कवर को यहाँ से खोल के निकाला था और उसके बेरिंग को ग्रीस वगैरह किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कोई स्क्रू नहीं है, तो ये कवर जो है सामने की तरफ से नहीं खुल सकता है। तो टोटल काम इसका पीछे की साइड से होगा। तो किस तरह से इसके हम कनेक्शन खोलेंगे और किस तरह से इसकी शाफ्ट बाहर आएगी। दोस्तों, अब बारी आती है इसके कनेक्शन को खोलने की। जैसा कि इसमें 5 तार लगे हुए हैं और काफ़ी सारे दोस्त ये मुझसे कहते हैं कि 5 तार के कनेक्शन कैसे होते हैं और 5 वायर वाला पंखा सही होता है या 6 वायर वाला पंखा सही होता है। दोस्तों, 5 और 6 वायर की कोई इशू नहीं है, अंदर कॉमन बना दिया जाता है, इस वजह से 5 वायर निकलते हैं। जो भी आपको कंपनी के जीनियर वाइंडिंग मिलेंगे पेडिस्टल फैन के, तो उनमें 5 तारें निकली हुई होती है और जो बाहर से वाइंड की जाती है उनमें ज़्यादातर 6 तारें होती है। तो इसी तरह सीलिंग फैन में जो जीनियर वाइंडिंग के पंखे होते हैं तो उनमें 3 तारें निकली हुई होती हैं और जो बाहर में जिस तरह से हम लोग बनाते हैं तो उसमें 4 तारें निकालते हैं। तो दोनों पंखा दोनों कनेक्शन सेम होता है, सिर्फ अंदर से कॉमन बना दी जाती है तो 5 तारें निकाली जाती हैं। अगर हम अंदर कॉमन नहीं बनाएं तो 6 तारें होंगी। दोस्तों, ये बातें मैं ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो बिल्कुल ही नए बंदे हैं और इलेक्ट्रिक का काम नहीं जानते हैं और अपने घर के पंखे को रिपेयर करना चाहते हैं। देखें, सबसे पहले आपने इन दोनों तारों को खोलना है। ये 2 ब्लैक तार जो कैपेसिटर में लगे हुए हैं, तो सिंपल तरीका ये है कि आप इन दोनों तारों को खोल लें यहाँ कैपेसिटर से। और जैसा कि इसमें एक गेट लगा हुआ है तो आपने 2 गेट दे देना है। 2 गेट देने का मतलब ये है कि आपको बाहर वाला तार बाद में लाकर यहाँ पे देना है और इसमें 1 गेट देना है। ये दोनों गेट वाले जो तारें हैं ये कैपेसिटर की होंगी और ये जो 3 तारें हैं इनमें हम गेट नहीं लगाएंगे, ये इस रेगुलेटर में आके बाद में लगेंगी। तो चलिए इन कनेक्शन को खोलते हैं। दोस्तों, यहाँ पे देखें, कैपेसिटर में 2 तारें लगी हुई थी, एक में गेट लगी हुई है और एक में गेट नहीं है। तो जिसमें गेट लगी हुई थी उस पर हम एक और गेट लगा देंगे। इस तरह हमें पता चल जाएगा इस पे चाल सीधी है। बाद में ये जो बाहर की मेन तार है ये आके इसी जगह पे लगेगी। तो जैसा कि हमने इस कैपेसिटर के तार में गेट लगा दिया, डबल गेट वाले पे चाल सीधा है और दूसरे तार पे हम सिंगल गेट देंगे। इन तीनों तारों में भी हम अपने हिसाब से मार्किंग कर सकते हैं। आप इसके ऊपर टेप लगा दें या मार्कर पेन से निशान लगा दें, 1 2 3, इसी तरह आप निशान लगाने के बाद आसानी से इसे खोल सकते हैं। तो ये 2 तारें जो होती हैं ये ज़्यादा मेन होती हैं, इनमें बंदा आकर फंस जाता है। ये तारें अगर आगे पीछे होंगी तो कोई इशू नहीं आएगा, सिर्फ यही होगा कि 2 नंबर की जगह 3 नंबर चलेगी, 1 नंबर की जगह 2 नंबर चलेगी, ये हो सकता है। लेकिन यहाँ पे ये जो 2 कैपेसिटर की तारें हैं इनको आपको खास ध्यान में रखना है, इन दोनों तारों को सही जगह पे लगाना है। तो हमने ये 2 तारों को खोल दिया है, अब इन तीनों तारों को भी हम खोलेंगे। ये रेगुलेटर की एक तार जो है वो नीचे से आ रही है और 2 तारें ऊपर से आ रही हैं, जैसा कि ये आप देख सकते हैं। ये 2 ऊपर से है और एक रेड जो है वो नीचे से है। तो बहरहाल हमने इन सब में टेप कर दिया है आपको समझाने के लिए कि आपको समझ में आ सके, और इस तार में भी हम टेप कर देंगे। अब ये टेप लगाने के बाद आप इस पर नंबर भी लिख सकते हैं कि 1 2 3। अब हम इस कवर को खोल के और इसे शाफ्ट की तरफ से जोड़ देंगे, ये बाहर की तरफ से निकल जाएगी। आप लोगों की आसानी के लिए इस मोटर को हम यहाँ से नीचे से खोल रहे हैं कि ये हम मोटर को पूरी तरह से बाहर निकाल लेंगे और उसके बाद आसानी के साथ काम करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे देखें, हमने निशान लगा दिया है कि दोबारा जब हम फिट करें तो हमें आसानी रहे।
तो अब हम इसे हल्का हल्का इस लकड़ी पे चोट देंगे तो नीचे की तरफ से, तो ये कवर ऊपर की तरफ आ जाएगी। आपने ये चोट निहायत ही एहतियात के साथ देना है। एकदम से ज़ोर से अगर आप इस पे चोट दे देंगे तो उस सूरत में ये कवर भी टूट सकता है या नीचे वाला कवर भी टूट सकता है। और बहुत ही आराम के साथ आपको इस रूटर को बाहर निकालना है कि बाज़ औक़ात वाइंडिंग में भी रूटर टकरा रहा होता है, तो उस सूरत में वाइंडिंग के तार भी टूटने का खतरा होता है। जैसा कि ये रोटर बाहर आ चुका है और आप देख सकते हैं बेरिंग अंदर रुकी हुई है। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो इसकी ये देखें, ये शाफ्ट थोड़ी सी हमें कटी हुई नज़र आ रही है। और पीछे वाली बेरिंग को भी अगर हम चेक करें तो पीछे वाली बेरिंग हमें बिल्कुल सही दिख रही है। सामने वाले बेरिंग के जो है यहाँ पे आप देखें ये शाफ्ट कटी हुई लग रही है, जिसकी वजह से ये इसमें चाल हो रहा था और ये आवाज़ कर रही थी। तो पहले हम इस बेरिंग को बाहर निकालेंगे। जैसा कि इन तारों को हमने सेव कर दिया है, तो अब हम इसे इस तरह से उल्टा करके यहाँ से हम चोट देंगे तो ये बेरिंग अंदर की तरफ निकल जाएगी। दोस्तों जैसा कि हमने इस बेरिंग को निकाल लिया है और इस बेरिंग में भी आवाज़ है, और अब हम इसे शाफ्ट में डाल के चेक करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं ये बेरिंग बहुत जाम गई है, लेकिन अंदर के साइड में आप देखें ये लूज़ है। ये देखें, ये ऊपर साइड से जाम गई है, लेकिन जहाँ पे बेरिंग फिक्स होती है वहाँ पे ये हिस्सा कट गया है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल आसानी के साथ अंदर बाहर हो जा रही है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये शाफ्ट कटी हुई है, तो बहुत ज़्यादा नहीं कटी है। तो इसके लिए हम ऐसा करेंगे कि हम बेरिंग को चेंज करेंगे और नई बेरिंग लगाएंगे और इसमें हल्का हल्का सेंटर लगा देंगे। इसका एक तरीका ये भी होता है दोस्तों कि हम इसे लेथ मशीन में ले जाएं और इसमें वेल्डिंग करके फिर इस पर कटाई करें और बेरिंग साइज़ बनाएं। इस पंखे में बहुत ज़्यादा शाफ्ट कटा हुआ नहीं होता है, तो उस जगह पे फिर हम हल्का हल्का सेंटर लगा के नई बेरिंग लगा देते हैं। दोस्तों अब हम इस पंच की मदद से इसमें सेंटर लगाएंगे। दोस्तों जैसा कि यहाँ पे हमने सेंटर लगा दिया है, और क्योंकि बेरिंग थोड़ी लूज़ थी तो हम इसमें मैजिक का भी इस्तेमाल कर रहे हैं कि हमारी जो ये सेंटर में पायदारी आ जाए और आसानी से दोबारा से इसमें फाड़ ना आए। और मैजिक लगाते ही फौरी तौर पे हमें बेरिंग को लगा देना है। अगर थोड़ी सी भी लेट हो गई तो फिर बेरिंग अंदर नहीं जाएगी, फिर ये शाफ्ट ख़राब हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा ये सेंटर भी लग चुका है, बेरिंग भी लग गई है, और यहाँ पे हमने मैजिक का इस्तेमाल किया है कि जो भी थोड़ी बहुत कसर है वो भी पूरी हो जाए। तो अब हम पीछे वाले बेरिंग को भी ग्रीस करेंगे, इसे भी ग्रीस करेंगे और उसके बाद दोबारा से फिटिंग करेंगे। तो पहले हम इन सबको ग्रीस कर लेते हैं। तो फिटिंग करने के लिए जैसा कि हमने यहाँ पे निशान लगाया था, तो आप देख सकते हैं यहाँ निशान से निशान मिलाना है हमें, और ये दो तारें हम इधर से निकाल लेंगे। इसके ये गियर वगैरह हमने पहले से खोल लिए थे जो कि इसमें लगे हुए होते हैं। दोस्तों बहुत ही एहतियात के साथ हमें चोट देना होता है कि ये सिल्वर की कवर है, तो ज़रा सी गलती की वजह से कवर टूट सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हिस्सा बैठा हुआ नहीं है, तो इसे भी हम हल्का हल्का इस तरह करके बैठाएंगे। चारों स्क्रू को हमें बराबर बराबर टाइट करना होता है, एकदम से किसी स्क्रू को फुल टाइट नहीं करना है। दोस्तों जैसा कि हमने इस पंखे की फिटिंग कर ली है और इसका बेरिंग रिप्लेस हो गया है,
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पहले से हमने इस पे निशान लगाया हुआ है। तो ये देखें, ये 3 तार है, मैंने यहाँ पे पहले से 1 और 2 3 इस तरह से नंबर लिख दिया है यहाँ पे टेप लगा के। और ये 2 तार है, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि यहाँ पे देखें ये 1 गिरा जो है इसमें और इसमें 2 गिरा है, तो ये दोनों कैपेसिटर के हैं। जिसमें डबल गिरा हमने दिया हुआ है, इसमें हम मेन तार ला के लगाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देखें, ये जो मेन लीड आ रही है इस कवर के अंदर, तो यहाँ पे आप देखें 1 तार जो है मेन की यहाँ रेगुलेटर में गई हुई है। यहाँ पे रेगुलेटर में 1 वायर लगी हुई है, बाकी ये 3 वायर हैं स्टेप अप डाउन के। तो 1 2 3 वायर जो हैं वो यहाँ पे हम लगा देंगे, यानी पहली नंबर तार यहाँ पे लगाएंगे और 2 नंबर के तार सेंटर वाले लेग्स में लगेगी और 3 नंबर की यहाँ पे, और 1 वायर हमें लगाना है वो हम यहाँ पे कैपेसिटर में दे देंगे। जैसा कि मेन 2 वायर आ रही है, 1 रेगुलेटर में लग गई है और 1 वायर इस कैपेसिटर में जिसमें हमने डबल गिरा दिया है इसमें आगे लग जाएगी, यहाँ पे चार्ज सीधा है। तो इस तरह इसका कनेक्शन होगा। तो मैं जल्दी के साथ इसके कनेक्शन कर लेता हूँ। बिल्कुल सादे अंदाज में मैंने आपको समझाया है और उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। तो अब हम इसे बंद करेंगे और इसके बाद इसके जाल वगैरह लगा के इसे चला के चेक करेंगे। दोस्तों, जैसा कि हमारा ये पेडिस्टल फ़ैन मुकम्मल तौर पे रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पे किसी तरह का कोई आवाज़ हमें सुनने को नहीं मिल रही है। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो यहीं तक थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करके शेयर कर दें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल रज़ा इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें कि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।